ठहरो यार, अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Hope all are able to hear me, right? Yes, sir. Sahib, can you hear me? Yes. All right. So today is our first class. So just I will give you an introduction about Al Khair Society and. Who is going to take your classes and all those things? Can anyone confirm? Are they able to hear me? Yes, sir. डायरेक्टर ऑफ ई लैब एंड कंप्यूटर सेंटर अल खैर सोसाइटी एंड वी हैव हेलो ओके सर ओके वहां के बाद वहां पर भी कुछ है और भी हम भी पेशेंट होना पड़े शायद। कैन यू कंफर्म आर यू एबल टू हियर मी? या यस बोल भाई कल ले जा के वहां पे जैसे डॉक्टर से रिपोर्ट देखकर चेक करें। शायद कैन यू म्यूट समरी फातिमा? क्या करना है अगर वहां तो वहां होता है गरमा होता है मलक पेट वहां पे ठहरे रहे भी 2:30 बजे म्यूट। ओके सुबह सुबह कैरी ऑन। ओके सो अल खैर सोसाइटी बेसिकली दे हैव टू लाइक two pipelines. One is an education area, one another is social activities. So at the education level we have conducted many courses previously we have conducted spoken English and other languages courses also. So in the lockdown we have started the online online classes on Zoom. So we successfully completed one course. This is the second batch we are starting. audio video second batch we are starting. So in this class you are going to learn from the scratch what is computer to the MS Office, in which we'll cover the Excel, MS Word and PowerPoint and basic concepts of internet and how to browse and how to make the project. All the stuff related to the internet we'll teach here. So we have good infrastructure at our premises, but we are conducting the online classes. So everyone has to use their systems or laptops. And we have some rules and regulations for online classes. Whoever the student completing the course with full attendance and submitting their homework on time, we are going to provide the certificate to them.
and we have like I will conduct the online exam for the participant who are joining our batch. So they need to successfully complete that exam also. And daily they need to submit their assignments or homework at 5 p.m. in the evening time. So if anybody having questions, they can reach Shahid Ansari. He will be the coordinator. So in the group, you can find him in WhatsApp group. You can find him, his contact number. You can reach him for any queries. And our secretary, Alkhar Society secretary, Mr. Nadeem sir, he is also will be available. If anybody having like concern or any questions, they can attend Saturday sessions. In that he will be going to take the class on Saturday, every Saturday. So you can learn a lot of things. He is having a good experience in like IT services. Okay. So for our classes daily, Mr. Ghaus sir will be going to take the computer classes. So like I will give some brief introduction our faculty brother Ghaus. So actually Ghaus sir has completed diploma in EC and he completed B also from affiliated to Usmania University, and he is having exposure to European countries. He moved, he traveled like Italy, Austria, German, Switzerland, many places he visited, and he has some degrees from the from different universities. So I don't want to take much time. So I want today's class will be going to taken by Nadeem sir. So I want to hand over to Nadeem sir so that he can start this class. Anyhow, I will be monitoring and watching these things so we can connect anytime. So I want to hand over mic to Nadeem sir. Shall I take Subha sir? Yes, you can start. Okay. Okay. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum to everyone. First of all, I would like to thank the Almighty for giving us opportunity to conduct such classes and aur itne kam kya kahenge without taking any fees or something. So Allah Taala given us the opportunity to deliver something to the community for the humanity. So this is the second batch which we are going to conduct, and the first batch was alhamdulillah, it was very successful. Okay. तो ये हमारे जो क्लासेस रहेंगे वी विल क्योंकि स्कूल्स के स्टूडेंट्स हैं तो वी विल ट्राई टू यूज लोकल लैंग्वेज जो हम लोग यूज़ करने की कोशिश करेंगे इसके अंदर और यानी कम आसान लैंग्वेज में जो हम लोग समझाने की कोशिश करेंगे इस चीज़ में. तो आज की जो क्लास है टुडे इज द फर्स्ट लेक्चर. तो आई वॉन्ट टू टेक गिव सम इंट्रोडक्शन अबाउट दिस. Shahid sir, can you make me host? I cannot share this. Sure, inshallah. Okay. Yes, you can carry on. Okay, thank you. You're welcome. Okay, so let me share my screen. I have the PPT with me. Okay. Okay, so first of all, introduction to computers. Actually,
व्हाट ई कंप्यूटर क्या है, हमको क्यों पढ़ना है, ये पहला सवाल है, राइट के बहुत सारे कोर्सेस अवेलेबल है तो इसको क्यों पढ़ना है और क्या जरूरत है, अगर कंप्यूटर ना जाने तो क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये सारे सवालों के जवाब जो है, और अच्छा अगर ये कोर्स पढ़ लेते हैं या फिर कंप्यूटर सीख लेते हैं हम, तो हमको क्या मिलेगा, राइट हमको एडवांटेज क्या है, तो ये सारे सवाल के जवाब जो है। सर थोड़ा जोर से बोलिए ना, प्लीज कम डाउन, वॉइस इज क्लियरली, आपके पास शायद आवाज कम है, आप उसको इंक्रीज कीजिए, कनेक्ट खराब है सर। ओके सो आई रिक्वेस्ट एवरीवन प्लीज डू नॉट डिस्टर्ब ड्यूरिंग द क्लास, सो मेरे को बहुत सारी चीजें बताना है, शेयर करना है आप लोगों से, तो मैं भूल जाऊंगा, ठीक है, तो पैरेलली ये चीजें जो सो आप लोगों से शेयर करना है। अच्छा अभी देखिए राइट नाउ स्क्रीन पे जो सब कुछ हो रहा है, मेरे को एक इसका एक ऑप्शन है कोई स्क्रीन पे जो सो, वन सेकंड लेट मी डिसेबल दैट, ओके परफेक्ट। सो जो भी शरारत कर रहे थे दे के नॉट डू नाउ बिकॉज आई हैव द ऑप्शन के वो लोग जो सो अभी ये जो एनोटेट बोलते हैं यानी जो स्क्रीन पे मैं जब शेयर किया तो वो लोग जो सो उस पर कुछ कर रहे लिख रहे थे, सो नाउ दे के नॉट डू दैट, ओके ओके तो कैरी ऑन लेट स्टार्ट। तो आज हम लोग क्या देखेंगे कि व्हाट इज कंप्यूटर, ओके लेट मी माई स्क्रीन अनशेयर करके फिर से शेयर करता हूँ तो वो कम्प्लीटली चला जाएगा, मेक क्लियर ऑप्शन, या जी हाँ ओके। तो सुमन सर कैन यू कंफर्म लास्ट यू कैन सी माय स्क्रीन, यस यस वी कैन सी योर स्क्रीन, सो आर यू एबल टू सी द एजेंडा, यप हेलो यस वी आर एबल टू सी योर स्क्रीन एजेंडा, ओके फाइन परफेक्ट। So the agenda of today's class is first we'll see क्या कंप्यूटर क्या होता है, इसके फीचर्स क्या है, एडवांटेजेस ऑफ कंप्यूटर्स क्या है, कंप्यूटर के टाइप्स क्या हैं, फिर वर्ल्ड में जो सो इंटरनेट की जो नेटवर्किंग है वो किस तरह से चल रही है, और क्यों पढ़ना है कंप्यूटर, और इसके जॉब्स के क्या अपॉर्चुनिटीज है, ठीक है। तो मैं अपने 30 मिनट्स के अंदर जो सो ये सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश करूँगा अगर आप लोग मुझे डिस्टर्ब ना करें तो, ठीक है। सबसे पहले आइए व्हाट इज कंप्यूटर, सब लोग जानते हैं कंप्यूटर इट्स इलेक्ट्रॉनिक मशीन दैट मैनिपुलेट डेटा अकॉर्डिंग टू द लिस्ट ऑफ इंस्ट्रक्शन, ठीक है। तो आपके पास जो सो कंप्यूटर में जो सो इनपुट आउटपुट होते हैं, आपको जो सो कुछ इनपुट देना पड़ता है तो आपको जो सो आउटपुट दिखता है, ठीक है, और उसी चीज को आप सेव भी कर सकते हैं, ठीक है, आपके रिपीटेटिव जॉब्स जो है वो सारी चीजें कर सकते हैं आप लोग, राइट। तो कंप्यूटर जैसे इनपुट आउटपुट डिवाइस आपको पता है, आप जब तक कीज कीबोर्ड जैसे इनपुट डिवाइस है, जब तक आप कीज नहीं टाइप करेंगे इनपुट नहीं देंगे आपको स्क्रीन पर आउटपुट दिखाई नहीं देगा, राइट। तो इसी तरह जो सो ये चीजें चलते हैं, तो कंप्यूटर जो सो ये राइट नाउ आप कहेंगे ये इतना पावरफुल जो सो पावरफुल मशीन है जो थाउजेंड्स ऑफ लोगों का काम जो सो अकेला कर सकता है, ठीक है। एक इंसान की मेमोरी जो सो ज्यादा नहीं, हम ज्यादा चीजें याद नहीं रख सकते, राइट, लेकिन कंप्यूटर वो है जो जो सालों की हिस्ट्री जो सो आपके पास रखेगा, जस्ट आपको क्विक सर्च के अंदर जो सो आपको सारी चीजें बता देगा, ठीक है। तो इसीलिए कंप्यूटर के इस्तेमाल से क्या क्या हो रहा है दुनिया में हम जो सो अभी जस्ट देखेंगे। तो सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंप्यूटर्स हम लोग देखेंगे, तो कंप्यूटर का इस्तेमाल से हो क्या रहा है, राइट। हम लोग ये जो कोर्स पढ़ रहे हैं कि डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, तो हम लोग कंप्यूटर का कोर्स पढ़ रहे हैं, तो कंप्यूटर है क्या, इसके क्या फीचर्स है, राइट। सबसे पहले अगर आप अगर देखेंगे एक मिनट लेट मी टेक द पॉइंटर, ओके, तो सबसे पहले कंप्यूटर से जो सो हमको स्पीड मिलती है, राइट। ऐसा काम जो सो आप जो क्या बोलते हैं जिसको घंटों लगते थे वो जो सो आपको जो सो चुटकियों में जो सो हो जाएगा काम, राइट। ऑटोमेशन, ऑटोमेशन यानी देखिए इतना एक पावरफुल चीज है ये कि जो सो एक चीज थी कि जो सो पहले क्या बोलते हैं एक प्रोसेस से गुजरना पड़ता था, किसी चीज को आपको पैक करना है समझिए, तो पहले उसको जो सो साफ करेंगे, फिर उसको डब्बे में डालेंगे, उसके बाद जो सो ऐसा चार लोग अलग अलग काम करेंगे, वही चीज आप इसको ऑटोमेट कर दे तो वही चीज मशीन कर लेगी, ठीक है। तो ऑटोमेशन उसको बोलते हैं, यानी जो सो जो काम रिपीटेटिवली जॉब जो मैनुअली किया जाता था वो जो सो मशीन कर लेगी, राइट। उसके बाद आप देखेंगे रिलायबिलिटी, कंप्यूटर का जो डेटा होता है उसका बहुत 99.9% जो सो रिलायबल रहता है, आप जो सेव करेंगे वही चीज सेव होगा, लेकिन वही जो सो इंसान अगर जो कोई अगर बुक में जो सो लिखने की कोशिश करेगा तो हो सकता वो 6 की जगह 9 लिख दे तो पूरा डिजिट चेंज हो जाएगा, राइट। लेकिन कंप्यूटर जो सो गलती नहीं करता, उसको जो इनपुट दिया गया वही चीज सेव करता हो, ठीक है। तो रिलायबिलिटी रहती,
एक्यूरेसी रहती है 99.9% की जो सो एक्यूरेटी रहती है, एक्यूरेसी रहती है, उसके अंदर कोई चेंजेस नहीं. उसका जो आपके बहुत सारी चीजें उसके अंदर लॉजिक्स है, मेमोरीज है, फिर उसका वर्सेटाइल कैपेबल टू परफॉर्म वाइड रेंज ऑफ टास्क. ठीक है, आप जो कंप्यूटर को सिर्फ ऐसा नहीं है कि भाई आप जो सो बस एक नोटबुक में नोटपैड में कुछ लिख रहे हैं, नहीं, आप पैरेलली कंप्यूटर से बहुत सारे काम ले सकते हैं. आप जो सो यूट्यूब पे कुछ चैनल चला सकते हैं, राइट, आप कुछ वीडियो रन कर सकते हैं पैरेलली, आप जो सो डॉक्यूमेंटेशन कर सकते हैं पैरेलली, आप एक्सेल पे काम कर सकते हैं, आप जो सो कुछ सॉफ्टवेयर रन कर सकते हैं. देयर इज नो लिमिटेशन, इट्स अ वर्सेटाइल. आप जो सो इट इज कैप द मशीन इज कैपेबल टू रन मल्टीपल टास्क. ठीक है, उसके बाद आप जो सो बहुत सारे इसकी जो रिलायबिलिटी है और इसके जो फीचर्स है बहुत सारे. ठीक है, हम आगे जो स्लाइड्स में देखेंगे. अच्छा, नीड एंड इम्पोर्टेंस ऑफ कंप्यूटर इन टूडेज वर्ल्ड. क्या जरूरत है भाई आज के जमाने में कंप्यूटर? कोई अगर यहाँ पर इस क्लास में अगर कोई हो इसको यहाँ पर इस मीटिंग में जो ये नहीं कह सकता कि सर कंप्यूटर के बगैर जो सो दुनिया चल जाएगी. नो, वी कैन नॉट रन एनीथिंग विदाउट अ कंप्यूटर. क्यों? आपको कंप्यूटर हर फील्ड में दिखेगा. एजुकेशन फील्ड में जितना मवाद गूगल आपको विकिपीडिया में है, अब दुनिया के कौन से भी आप जो सो कौन से भी साल के किसी भी शख्स का जो सो आपकी इन्फॉर्मेशन होना, जस्ट आप गूगल पे टाइप कर दीजिए, आपको विकिपीडिया पे उसकी पूरी हिस्ट्री मालूम हो जाएगी. आपको दुनिया के कौन से भी कॉलेज की इन्फॉर्मेशन होना है, आप जस्ट सर्च कीजिए गूगल पे, चुटकियों में आपको काम मिल जाएगा. राइट, आपके ऐसे बुक्स जो क्या कहेंगे आपको दूसरे मुल्क से जैसे मंगाना था करना था, आज वो सारी चीजें इंटरनेट पर दस्तियाब है. राइट, एजुकेशन पे जो सो बहुत सारे यूट्यूब के चैनल्स है, लिंक्डइन है, फिर आपके क्या कहेंगे बहुत सारा वेबसाइट्स अवेलेबल है, उस पर पूरा कंटेंट अवेलेबल है. आपको जो सो कंटेंट इतना है कि आप जो सो पढ़ते पढ़ते थक जाएंगे, लेकिन जो सो आपके क्या कहेंगे मवाद कम नहीं होगा. तो पूरा एजुकेशन फील्ड जो सो इस पर डिपेंड है. राइट, आपको कॉलेज में जा रहे हैं एडमिशन लेने के लिए, आपको फॉर्म रहता, आप जो सब मैनुअल फॉर्म नहीं, आज जो हर चीज, आप जो सब अगर मैं 2009 में जो सब पास आउट किया इंजीनियरिंग, राइट, तो मैं आज भी जो सब मैं इंटरनेट पर बैठकर अगर मेरी डिग्री चेक करना है, मैं जस्ट मेरे यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाके डिग्री डाला तो मेरा पूरा डिटेल आ जाता है वहाँ पर कि ये मोहम्मद नदीमुद्दीन ओके पास आउट इन दिस ईयर फ्रॉम दिस ब्रांच एंड फ्रॉम दिस कॉलेज, दैट्स इट. इसको बोलते हैं इन्फॉर्मेशन. एजुकेशन फील्ड में पूरा इन्फॉर्मेशन आपके कॉलेज की एडमिशन से लेके आपका सिलेबस, आपकी हिस्ट्री, कौन सा हर चीज जो सा एजुकेशन फील्ड में है. बिजनेस, कौन सा बिजनेस आप बताइए जो बगैर कंप्यूटर के चल रहा है. मेडिकल पे जाइए, वो जो सा आपको दवा देने से पहले देखते हैं उनके पास वो टैबलेट अवेलेबल है नहीं है, कितना स्टॉक है, आपको दिए बाद उन्हें इंटर करते हैं कि अच्छा ये पांच टैबलेट्स थे, अभी जो सो एक माइनस हो गया, आप चार है उसके अंदर बचे हुए, तो वहां पर मैनुअली उसके अंदर सॉफ्टवेयर है उनके पास वो अवेलेबल. आप जो सो कौन सी भी दुकान में चले जाइए, उनके पास जो सो पूरा कंप्यूटराइज जो सो सारे चीजें हो रहे हैं. शूज की दुकान पे चले जाइए, आप आपको जो सो क्या कहेंगे आपको बिल देंगे, वो बिल पे जो सब पूरा डिटेल रहता, जो आपको बिल देते हैं, आप एक महीने के पास जाइए, बाद जाइए उनको, सर मेरे को जो मैं आपके पास से शूज लिया था, उन्हें बिल मांगेंगे आपको. बिल पे जो सा नंबर रहता, नंबर जैसे टाइप करेंगे उसकी पूरी हिस्ट्री आ जाएगी उसमें, आप कौन से कार्ड से, आपका नाम क्या है, कितने बजे आप क्या पेमेंट करे, तो पूरा डिटेल आ जाता उसके अंदर. राइट, तो ये बिजनेस है, ये जो कंप्यूटर के बगैर जो सो बिजनेस जो सो नहीं चलता. पहले जो सो जो मैनुअल वर्क था वो सारा कंप्यूटर कर रहा है. हॉस्पिटल अभी यहाँ पे खरीब में हमारे पास ऑलिव हॉस्पिटल है, आप जाइए वहाँ पर जाके बोलिए कि सर मेरे को जो सो खांसी आ रही है, आप जो सो बताना है, तो पहले वो बोलेंगे सर आपका मोबाइल नंबर बोलिए. राइट, मोबाइल नंबर बोलते जो सो उनके पास एप्लीकेशन में डालते वो, तो उस पर उनकी हिस्ट्री में बता देता कि क्या आप फर्स्ट टाइम विजिट किए हमारे पास. राइट, अगर आप ऑलरेडी आप विजिटर्स हैं तो वहाँ पर आपका नाम दिखाएगा वहाँ पर डिटेल में, नहीं तो फिर वो बोलेंगे सर आपको जो सो आपका डिटेल भरना है, उन्होंने फिर अपना वो डेटा आपका कंप्यूटर उनके सॉफ्टवेयर में अपलोड कर लेंगे. तो उसके बाद आप एक चार साल के बाद आइए, आपका नाम बताइए या आपका मोबाइल नंबर बताइए, उससे पूरी हिस्ट्री आ जाएगी कि आप कब आए थे, क्या प्रॉब्लम था आपको, किसको दिखाए आप, कितनी फीस चेक करें, ये सारी चीजें आए थे. तो इट्स हैपनिंग विद द कंप्यूटर विद इन द लेस टाइम मोर एफर्ट मोर आउटपुट द कंप्यूटर इज गिविंग. राइट, उन्हें आपको स्पीड भी दे रहा, आपकी याददाश्त भी बढ़ा रहा, आपको सारी चीजें जो कंप्यूटर कर दे रहा. राइट, बैंकिंग एक जमाना था, आप अगर आज से एक 15 साल पीछे चले जाएं, बैंक में आपको जो सो लाइन में ठहरना पड़ता था. यहाँ पर मेरे को म्यूट भी पैरेलली करना है लोगों को. ठीक है, ओके, तो बैंक में अगर जाए तो आपको जो सो आपको कुछ पैसे भरना है, तो पहले जो सो आपका नाम देखेंगे, ठीक है, रजिस्टर में चेक करेंगे कौन सा आपका अकाउंट है, फिर कितने पैसे है, फिर मैनुअली जो सो लिखाएंगे. लेकिन बैंकिंग जो सो आज इतनी आसान हो गई, आपके हाथ में बैंकिंग है. आप देखिए गूगल पे क्या है, गूगल पे में जो सो आप
मैं समझता हूँ तकरीबन लोग जो गूगल पे यूज करते हैं, गूगल पे क्या है, इट्स अ नेट बैंकिंग, इट्स अ पावरफुल टूल, राइट। आप नेट बैंकिंग, आप जो सो आपका अकाउंट जो सो गूगल पे पे है, आप 10 रुपए भी भेज रहे हो उसके ऊपर, राइट। ये और उसके अंदर ये भी दिखा रहा कि जो सो आप कौन से वक्त पे कितना भेजे थे, सारा डिटेल आपको दिखा रहा है, राइट। yes, yes. ये जो सो ये क्या है, ये जो सो बैंकिंग है ये, राइट। बैंकिंग में जो सो आपका सारे हिस्ट्री जो सो, अब जैसा मेरे पास HDFC का एक अकाउंट है, उसमें जो सो अगर मेरे को जो सो उसमें एक ऑप्शन है कि लास्ट 5 ईयर्स का मेरे को जो सो पूरा ट्रांजेक्शन देखना है, तो मैं जस्ट क्लिक करा, क्लिक करके वो अपलोड हो गया PDF में, जो सो मेरे पास फाइल आ गई PDF में, पूरा देख रहा हूँ मैं 2016 में क्या हुआ था, क्या कितना गया, कितना आया, सारी चीजें। तो ये हो कहाँ रहा है, स्टोर कहाँ हो रहा है, तो ये सारे चीजें जो सो ये कंप्यूटर कर रहा है, राइट। गवर्नमेंट के ऑफिसेस, गवर्नमेंट ऑफिसेस, कोई भी गवर्नमेंट ऑफिस बचा हुआ नहीं आज, हर चीज आपकी होम की रजिस्ट्री, आज ये जमाना नहीं है कि जो सो आपको जाके चेक करना है कि आप रजिस्टर है नहीं है, आप रजिस्टर ID मांग लीजिए, उस पर फिक्स कर लीजिए, आपको हो गया, आपको जो सो पूरा डिटेल मिल जाएगा किसके नाम पे रजिस्टर है, जमीन है, अप्रूवल है नहीं है, सारी चीजें एरिया सब दिखाएगा। रिसेंटली जो सो एक चीज मैं चेक कर रहा था कि एक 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 केस था, जैसा आप जानते हैं कि क्या बोलते कोर्ट के केसेस वगैरह रहते ना, तो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि गवर्नमेंट भी इतनी आगे चली गई है। मैं समझ रहा था कि आज भी लोग जो सो केस यानी जो पुराने फाइल्स में मेंटेन करते होंगे कुछ नहीं। तो मैं वकील साहब के पास गया एक दोस्त के साथ, तो उन्होंने केस ID मांगे उन्होंने, तो मैं बोला अभी कुछ तो पक्का एक रजिस्टर निकाल के चेक करेंगे, मेरे जहन में था, लेकिन उन्होंने केस ID जो सो अपने मोबाइल में जो सो अपने कंप्यूटर में उन्होंने एक एप्लीकेशन ओपन किया, उसके अंदर जो सो केस ID डाल दे, पूरी हिस्ट्री आ गई उसके अंदर 6 साल की, 6 साल में कब कौन सी पेशी हुई, उसमें क्या रिजल्ट आया, जज क्या मंगा, विटनेस क्या थे, ये सारे चीजें उसके अंदर आ गए। तो मैं बोला इससे बेहतर जो सो क्या चीज हो सकती है, ठीक है। तो इससे बेहतर तो ये सारे चीजें हो रहे हैं कंप्यूटर, राइट। होम आपका घर में जो सो आज बहुत सारे कम घर हैं जहाँ पर कंप्यूटर नहीं है, हर घर में कंप्यूटर है, आप जो सो क्या कहेंगे उससे इंफॉर्मेशन ले रहे हैं, बच्चों को स्कूल के प्रोजेक्ट जो सो कंप्यूटर में दिए जा रहे हैं, वो सारे चीजें कर रहे हैं, मार्केटिंग, हर चीज मार्केटिंग। आप देखिए आप आज यहाँ बैठकर आप जो सो दुनिया के किसी भी कंपनी का किसी भी ब्रांड का प्रोडक्ट आप घर पे मंगा सकते हैं, तो ये मार्केटिंग आज जो सो ग्लोबलाइजेशन ये पूरा एक हो चुका है, राइट। ये सारे चीजें जो सो एक चीज हो चुका है, तो स्टूडेंट्स ये सारे स्टूडेंट्स जो सो बगैर कंप्यूटर नहीं रह सकते। ये तो जस्ट मैंने कुछ हाईलाइट्स बताए, लेकिन कंप्यूटर जो सो इट्स बियॉन्ड अवर थिंकिंग, इट्स यूजेस इज बियॉन्ड अवर थिंकिंग, बहुत कुछ कर सकते हैं। अब ये जस्ट एक एग्जाम्पल यहाँ पे देख लीजिए कि जो सो एक कार है ये बिल्कुल ऑटोमेट हो चुकी है, तो पूरे मशीन से उसको बना लेता जा रहे, कलर भी हो रहा, उसके पार्ट्स भी फिक्स हो रहे, सारे चीजें हो जा रहे, तो ये कौन कर रहा है, ये जो सो ये कंप्यूटर कर रहा है। तो आगे जो सो सारे जमाना जो हर चीज आप एक 5-10 साल के बाद देखेंगे, तो आप देखेंगे कि हर जगह जो सो हर दुकान में हर जगह एप्लीकेशन रहेगा। कल मैं जो सो फ्रूट लेकर आ रहा था, कैश नहीं था जेब में, तो मैं यकीन नहीं कर पा रहा था कि जैसे ऐसे पूछा यहाँ पे ATM है क्या खरीद में कहीं पूछा, तो वो फ्रूट वाले साहब बोल रहे हैं आप गूगल पे कर दो मेरे को, बोल के बोल रहे। मैं बोला अरे वाह ये तो बेहतरीन चीज है, मतलब कब से यूज कर रहे हैं, मतलब आजकल सब लोग जैसे गूगल पे रख रहे, तो जैसे मैं अकाउंट खोला गूगल पे रख लिया, अब लोग आते जाते जैसे मैं गूगल पे करके, तो कितनी बेहतरीन, देखिए टेक्नोलॉजी का यूज कितना बेहतर हो रहा है कि एक शख्स का अगर मेरे पास पैसे ना होते तो मैं उसका कस्टमर नहीं रहता था, चले जाता था वहां से, राइट। लेकिन जो अपने जो सो उनका बिजनेस बढ़ गया उससे, क्यों, क्योंकि जो सो चीज, तो ये सारी चीजें हो रही किस वजह से, जो कंप्यूटर की वजह से हो रहा है। और अगर आप कंप्यूटर को ना जाने तो हमारे जैसे जो यानी हम जो बिल्कुल इलिटरेट है इस दुनिया में, अगर हम कंप्यूटर को ना जाने, तो कंप्यूटर के एप्लीकेशन को ना जाने, तो कंप्यूटर के पार्ट्स को, कंप्यूटर सारे चीजों को नहीं जाने, तो IT के ये सारे चीजें जो सो आपके कंप्यूटर में होंगे, राइट। उसके बाद मोबाइल मार्केटिंग है, इंटरनेट मार्केटिंग है, डिजिटल मार्केटिंग है, ये सारे चीजें आप देखिए, आप कोई भी एक URL ओपन कीजिए, साइड में आपको दिखाता, आप फेसबुक के यूजर होंगे आपको साइड में दिखाता है यहाँ एड्स आते हैं, ठीक है, यहाँ लॉग इन करो, ये करो, ये ऑफर है, ये ऐसी चीजें, तो ये सारे चीजें लोग जो सेल कर रहे हैं उसके ऊपर, और उसके ऊपर अपना पूरा बिजनेस चला रहे हैं। मैं कई एक लोगों को देखा जो कभी ऑफिस जाते नहीं, लेकिन उनके पास जो बड़े बड़े आज जो सो उनके पास घर है, वो उनके पास बड़े कार है उनके पास, ये पूछेंगे कि भाई ये बंदा तो ऑफिस जाता नहीं, कहाँ से करता, लेकिन आप उनके घर पे जाएंगे तो वो जो सो दिन रात जो सो कंप्यूटर पे है, वो इंटरनेट पे कुछ कर रहे हैं, इंटरनेट को जो सो सोर्स ऑफ इनकम बनाए, इंटरनेट पे जो सो अपने स्किल्स को जो सो वहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं, इधर से एक शॉप से लेकर उन्होंने एक एप्लीकेशन बना दिया, एक शॉप से ले रहे हैं लोग जो सो उसका एप्लीकेशन में कर रहे हैं, वहां से जो सो वो सामान बिक जा रहा है वहां पर, और उनको जो सो उसके पैसे मिल जा रहे हैं। तो देखिए सारे सोचने में बहुत कुछ चीजें जो
एक साल यानी 15-20 साल पहले जो चीज हमको खुद जाकर करना पड़ता था, आज वो हर चीज जो सो डोर स्टेप आपको जो सो घर में बैठकर मिल रहे हैं चीजें वो। तो ये सारे इस ऐसे माहौल में कि जहां पर अब ये चीजें हटने वाले नहीं है। अब आप देखिए, अगर आप मेरे को अगर मैं आपसे पूछूं कि 2022 में आप सारे लोग जो सो मोबाइल को छोड़ देंगे, क्या ये पॉसिबल है? 2022-25 तक जो सो व्हाट्सएप खत्म हो जाएगा, फेसबुक खत्म हो जाएगा, क्या ये पॉसिबल है? नहीं, इससे एडवांस एप्लीकेशन आने वाले हैं, इससे एडवांस एप्लीकेशन आने वाले हैं, दुनिया और टेक्नोलॉजी की तरफ जाने वाली है। तो ऐसे ऐसे टेक्नोलॉजी के दौर में आप क्यों पीछे होना चाह रहे हैं, राइट? हम क्यों पीछे होना चाह रहे हैं? क्यों ना जो सो हम अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दें, क्यों ना हम सीखें और जो सो खुद के एप्लीकेशन बनाएं। अब आप एक खाली एक एग्जाम्पल मैं देता हूँ आपको कि आज जो सो आपके घर पर जो सो आप जस्ट मोबाइल पे डायरेक्शन दे रहे हैं कि जो सो उबर के क्या कहेंगे कार को जो सो आपके घर पे बुला रहे हैं डोर स्टेप पे, आप देख भी रहे हैं कि कहाँ तक पहुंची, उन्हें कहाँ तक है और ड्राइवर कौन है, उसका नाम क्या है, सारी डिटेल पूछ रहे हैं, हम वो सर्विस यूज कर रहे हैं, चले जा रहे हैं। आपको पता है ये जो सो ये एप्लीकेशन किसका है, ये कंपनी कौन सी है? आपको याद है ये उबर और ओला ये जो है इनके जो सो खुद के कोई कार नहीं है अवेलेबल, इनके खुद के कार इनके नाम के नहीं है, लेकिन जो सो उन्होंने लोग जो सो उनके पास सर्विस ले रहे हैं। उन्होंने क्या क्या किया, सिर्फ उन्होंने एक सेंट्रलाइज एप्लीकेशन बनाया और बना के जो सो लोगों से जो सो यानी ड्राइवर्स को भी उन्होंने जॉब दे दिया और आपसे भी जो सो ले रहे हैं, बीच में जो सो उनको पैसे मिल रहे हैं। तो आप देखिए ये कितने बेहतरीन जो सो ये थिंकिंग है, इंसान अल्लाह ताला ने इंसान को दिमाग दिया तो उसका इस्तेमाल कीजिए। आप भी ऐसा कुछ सोचिए लॉकडाउन में जो सब बहुत सारे चीजें ऐसे, क्या जो सो ऐसी कोई चीज है कि जो सो आप, अच्छा मैं आपको एग्जाम्पल देता, हमारे एक बहन है खातून, तो उन्होंने क्या किया वो क्या कहेंगे कुछ घर में वो सोच रहे थे कुछ रोजगार करें, कुछ जो सो कमाना जो सो अब घर के बाहर नहीं निकल पा रहे थे, क्या करना सोच रहे थे, तो उन्होंने जो सो उन्होंने ये देखा उनको पकाना बहुत अच्छा आता, तो उन्होंने क्या किया पहले जो सो कुछ अब घर पे तो बेच नहीं सकते, क्या बेचना कैसा बेचना, तो अमेजोन पे जो उन्होंने मालूम किया कि अमेजोन पे जो सो ऐसा बेच सकते हैं हम लोग, स्विगी पे जो फिर लोग आते हैं, तो उन्होंने कुछ थोड़ी सी उसमें टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया, तो आज उनके घर पे जो सो स्विगी के जो सो लोग आते हैं कंटिन्यूसली, जो सो लोग जो सो मांग रहे हैं उनके उनके खाने को, उनके जो प्रोडक्ट को, और जो घर बैठे जो स्विगी से जो सामान बेच रहे हैं वो। तो आप देखिए कि यहाँ पर कंप्यूटर की वजह से चीजें इतने कंप्रेस हो गई हैं कि जो सो आप सोचिए खाली आइडिया, लेकिन उसके लिए आपको करना क्या है, आपको इस फील्ड में आना है, आपको इस फील्ड में आकर अपने पहले तो आपको सीखना है, उसके बाद अपने स्किल्स को जो सो आगे बढ़ाना है, ठीक है? तो ये सारे चीजें जो सो हमको सोचने हैं। तो एक एक एग्जांपल मैं लास्ट अपनी लास्ट क्लास में भी दिया था, मैं लास्ट बैच में, कि आपके पास जो सलाहियत अल्लाह ताला ने जो सलाहियत दी है उसको आप डिजिटलाइज कीजिए आपकी सलाहियत को, फिर देखिए आज के जमाने में क्या रिजल्ट मिलेगा। एक मेरे दोस्त थे मेरे जो क्या कहेंगे उन पेंटर थे, 2008 की, तो वो पेंटर थे, तो उनके पास जो डिग्री में बस जो सो मैं बैठता था, इतनी बेहतरीन पेंटिंग बनाता था, आप जो सो आप बैठे हुए रहेंगे आपके बैठे बैठे आपकी बिल्कुल ऑलमोस्ट वैसे ही आपकी सूरत बना देता था, तो इतना बेहतरीन पेंटर था। तो ऐसे ही बातों में जो सो डिस्कस हुआ मैं जब हैदराबाद आया, फिर उसके बाद मैं उनको बताया कि क्या बोलते हैं क्यों ना आप जो सो देखो आज इतने अच्छे स्किल्स है आपके पास, आप जो सो यही चीज को जो पेन पेपर पे करने की जगह आप जो सॉफ्टवेयर में कर लो, आपके जो आइडियाज दिमाग में है आप उसको सॉफ्टवेयर में सीखो। वो बंदा हैदराबाद आया आके जो सो यहाँ पे अपना वेब डिजाइनिंग का और उसका जो सो कोर्स किया, आज राइट नाउ जो सो उसके पास वो महीने को जो सो 125,000 रुपए कमा रहा था, अभी राइट नाउ ही इज इन खतर। अब देखिए कि एक बंदा जो सो जो एक जगह पर बैठ के हाथ की ड्राइंग कर रहा था, लेकिन उसकी पिछले अभी 10 साल में उसकी लाइफ ही चेंज हो गई पूरी, क्यों? क्योंकि उसने अपने स्किल्स को टेक्नोलॉजी टच दिया, उसने अपने स्किल्स को अटैच किया टेक्नोलॉजी के साथ और वो जो सो आगे बढ़ गया, राइट? तो ऐसे बहुत एग्जांपल है, क्यों ना आपके अंदर बहुत स्किल होंगे, वो आपके अंदर बहुत सारे आइडियाज होंगे, तो उसके ऊपर आप जो सो आप आगे आइए और आके जो सो इस डिजिटल वर्ल्ड में अपने आप का अपना लोहा मनवाइए। और यहाँ पर ऐसा है कि स्किल्स की कमी हर जगह है अवेलेबल, आप ये नहीं बोल सकते कि जो सो नहीं है, बहुत लेट हो गया, बहुत सारे चीजें आ गए ना, नहीं, आज भी जो सो अगर आप ये बोलेंगे तो कोरोना वायरस आने से पहले हम लोग क्या सोचते थे, आप अब एक मिनट एक 6 महीने बैक में जाइए, आप ये नहीं सोचते थे कि हर इंसान सोचता था कि आज मेडिकल इतनी तरक्की हो चुकी है, अमेरिका जो है सुपर पावर है और हर चीज पॉसिबल है, लेकिन आप देखिए अल्लाह ताला ने जो है एक छोटे से, और हर इंसान ये समझ रहा था कि जो सो हम जो सो बहुत आगे बढ़ गए तरक्की में, लेकिन अल्लाह ताला ने एक छोटे से अदना से जो सो एक वायरस से जो सो इंसान की औकात दिखा दी। अल्लाह ताला ने ये कहा कि यू आर नॉट परफेक्ट, यू आर नॉट लाइक
आप जो हर चीज नहीं है, आप देखिए आया क्या उसका आज तक, क्या कहेंगे आप देखिए इसके अंदर क्या क्या उनका उसका एंटीडोज आया अब तक, नहीं आया, राइट। तो ये सारी चीजें हमको जो देखना है। तो आप देखिए अभी भी आज भी दुनिया को टेक्नोलॉजी की जरूरत है, हमको जो आगे बढ़ना है, ठीक है। तो हमको जो 10 मिनट्स में आगे बढ़ना है फास्ट, क्योंकि मीटिंग हमारी खत्म होने वाली है। तो कंप्यूटर के बहुत सारे पार्ट्स है, आप कंप्यूटर को पर्सनल कंप्यूटर बोल सकते हैं, आप जैसे वर्क स्टेशन बोल सकते हैं, ये कंप्यूटर जो सो आज बड़े बड़े डेटा सेंटर्स में इस तरह से रखे जाते हैं। फिर कंप्यूटर जो सो कंप्यूटर एक कंप्यूटर जब होता है उसको वर्क स्टेशन पीसी कहते हैं, जब वो मल्टीपल कंप्यूटर्स हो जाते हैं तो उसको नेटवर्क कहते हैं, राइट। तो इंटरनेट इज द वन ऑफ द एग्जाम्पल ऑफ द नेटवर्क, राइट। आप यहाँ बैठ के जीमेल का अकाउंट आप बना रहे हैं, आप जो सो 5 साल पुराना मेल चेक कर रहे हैं, इसका मतलब वो चीज स्टोर हुई है कहीं पर, तो वो सर्वर में स्टोर हुई है, सर्वर है अमेरिका में। तो अब यहाँ बैठ के सारे चीजें जो सो देख रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि यू आर अटैच, राइट। आज जो सो पूरी वर्ल्ड जो सो सुख गई है, और आप जो सो ये सारे चीजें किसने किया, ये सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर ने किया है ये सारी चीजें, राइट। आपको जो सो अटैच किया है, ठीक है। तो क्यों ना जो सो क्यों हम जो सो इस कंप्यूटर को जो सो छोड़ रहे हैं, क्यों हम इसको पीछे हट रहे हैं, राइट। तो हमको जो सो आगे बढ़ना है, कंप्यूटर को सीखना है, और जो सो इस दुनिया के डेवलपमेंट में इस टेक्नोलॉजी के उसमें आपको आगे बढ़ के अपने कदम जमाने हैं, आपके अपने स्किल्स का लोहा मनवाना है, राइट। तो कोई भी जो सो ये नहीं बोल सकता कि इसमें, अच्छा दूसरी चीज, इसमें कोई कास्ट, कोई धर्म, कोई सारी चीजें नहीं, यहाँ ये टेक्नोलॉजी है। यहाँ पर जो सो जिसके पास टेक्नोलॉजी, जिसने अपना दिमाग लगाया वो आगे बढ़ गया, राइट। तो ये फील्ड ऐसी है कि जो सो इसमें आप बहुत सारी चीजें आप आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद देखिए आप ये ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब, लिंक्डइन, ये सारे जो एप्लीकेशन देख रहे हैं आपको, ये क्या है एप्लीकेशन, ये वन क्लिक में जो सो आपके घर पे खाना आ रहा, वन क्लिक में आपके घर पे कार आ रही, राइट। तो हम खाली ये टेक्नोलॉजी का यूज करके मजे ना उड़ाएं, बल्कि आप ये सोचें, अब आप जो स्टूडेंट है आप ये सोचें कि जो ये एप्लीकेशन बन रहा कैसा, राइट। ये एप्लीकेशन बनाने के लिए एक लैंग्वेजेस सीखना पड़ता, लैंग्वेज यानी ये लैंग्वेजेस जो सो आपको जो सो इसके पीछे बैकएंड में लैंग्वेजेस होते हैं, फिर उसके बाद जो सो आपको एप्लीकेशन के सॉफ्टवेयर होते हैं, तो ये सारी चीजें सीखना पड़ेगा। तो उसके लिए सबसे बेसिक चीज ये है कि पहले कंप्यूटर क्या है वो तो जाने, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसके अंदर बहुत सारे कोर्सेस हैं वो करें। और उसके लिए आप याद रखिए, उसके लिए मिनिमम कंप्यूटर अगर जिसको आता है, अगर वो 10th भी पास है या फिर पास है या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन भी, सबके लिए जॉब अवेलेबल है मार्केट में। 10th वाले के लिए भी जॉब है, ग्रेजुएशन के लिए भी जॉब है, और पीजी वाले के लिए भी जॉब है, लेकिन द कॉमन चीज है कंप्यूटर आना चाहिए, ठीक है। तो आप इसका इस्तेमाल करके जो सो बहुत आगे बढ़ सकते हैं, राइट। तो ये अच्छा, जैसे जब कंप्यूटर आया साथ में, तो आप देखिए शर बुराई जो हमेशा साथ में रहती, आप जो सो आपने सोचा होगा कि आपने सुना होगा कि क्या कहेंगे, आपने सुना होगा कि साइबर क्राइम क्या कहेंगे, फिर उसके बाद हैकर्स के बारे में आपने सुना होगा, राइट। तो ये सारे चीजें, ये जब भी टेक्नोलॉजी बढ़ती, जब भी दुनिया में अच्छाई आती, साथ में बुराई भी साथ में आती, तो आपको ये देखेंगे कि थ्रेट्स बोलते हैं उसके, इंटरनेट के थ्रेट्स, के जो सो इंटरनेट के चोर भी होते हैं, इंटरनेट के से जो सो वायरसेस लाके आपको नुकसान पहुंचाना चाह रहे लोग, जो सो आपके पासवर्ड आपके लेकर जो सो आपके बैंक के अकाउंट खाली कर दे रहे, आपके जो सो आपको एक एक लिंक देते हैं, प्लीज क्लिक हियर, आप जैसे क्लिक करते हैं वो डाउनलोड होता है, डाउनलोड होकर जो सो आपके अंदर वायरस चला जाता, आपका पूरा डेटा उड़ जाता। तो ये बहुत सारे लोग जो सो जानबूझ के करते हैं, कुछ लोग जो सो इसके बारे में फिर कभी मैं नेक्स्ट कभी सेशन में बात करूंगा कि थ्रेट्स क्या होते हैं, ये क्या कहेंगे हैकर्स किसको बोलते हैं, ये लोग कैसा काम करते हैं, क्यों करते हैं, इनके व्हाइट हैट क्या होता है, ब्लैक हैट क्या होता है, ये सारी चीजें हम लोग फिर कभी डिटेल में देखेंगे। लेकिन ये भी एक एक फील्ड है जिसमें जो सो आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड करना है, तो ये भी बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है कि जो सो जहां पर आप इस दुनिया में जो सो जहां पर लोग कर रहे, तो आप उसको सिक्योर कीजिए, आप सिक्योरिटी के जो सो उसमें जाइए, क्या टेक्नोलॉजी को सिक्योर कीजिए, तो उसमें जाकर भी आप अपना जॉब जो सो तलाश कर सकते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ी फील्ड है, एप्लीकेशन बनाइए, लैंग्वेजेस सीखिए, बहुत सारी चीजें हैं। तो व्हाई टू स्टडी कंप्यूटर, देखिए कंप्यूटर जो सो ये कंप्यूटर आपको कंप्यूटिंग इज अ पार्ट ऑफ एवरीथिंग वी डू, ऑलवेज यू टू सॉल्व कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स, राइट, मेक अ पॉजिटिव डिफरेंस इन द वर्ल्ड, मेनी हाई पेइंग करियर्स इज अवेलेबल इन द कंप्यूटर, और बहुत डिमांड है इन कंप्यूटर सीखने वालों की, डिमांड अवेलेबल है मार्केट में, ठीक है। जॉब कहाँ पर मिल सकते हैं कंप्यूटर आप कोर्स करने पर, आप देखिए कॉल सेंटर, कॉल सेंटर पे जो सो कंप्यूटर की जॉब है, राइट। आपको आना क्या है, बस आपको इंग्लिश आना है, राइट। आपको इंग्लिश आ गई, आप 10th भी पास है तो ले लेते हैं वो लोग। टेक्नीशियन, टेक्नीशियन के लिए कोई क्वालिफिकेशन जरूरत नहीं, आप कंप्यूटर आ गया, कंप्यूटर के हार्डवेयर के इश्यूज है, ये वो सारी चीजें आप सॉल्व कर दीजिए, आपको जो सो टेक्नीशियन जॉब मिल जाता। आप आपके पास डिग्री है और आपने कुछ कोर्स किया, मैंने अभी जो थोड़ी देर पहले बताया ग्राफिक डिजाइनर, राइट।
तो ग्राफिक डिजाइनिंग जो सो आप आर्ट स्किल है वो आप उसके सॉफ्टवेयर रहते, आप उसके थ्रू कार्टून्स बनाइए, आप उसके थ्रू डिजाइन बनाइए, पोस्टर बनाइए, व्हाट्सएप के इमेजेस बनाइए, बैनर बनाइए, ये सारी चीजें इसके अंदर है, राइट। तो आप अगर अच्छा आप ये कोर्सेस करके आप जो सो अगर जॉब नहीं मिले तो आप खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, राइट। वेब डेवलपमेंट आज हर कंपनी ये चाहती है कि हमारा इंटरनेट का यूआरएल हो, लोग जो सो हमारे सर्विसेज को देखें, तो ये वेब डेवलपमेंट बहुत बड़ा वो चीज है। आप अगर आपको जॉब नहीं मिली तो आप खुद का बिजनेस स्टार्ट कीजिए। मैंने कई बच्चों को देखा है कि जो जॉब नहीं करते लेकिन बेहतरीन कमा रहे हैं वो खुद का ऑफिस खोल के, क्यों? क्योंकि उन्होंने जो सो अपने स्किल को इस्तेमाल किया उसके अंदर। फिर उसके बाद जो सो आप कंप्यूटर इंजीनियर, अगर आप इंजीनियरिंग करते हैं तो आपके पास आप हाईटेक सिटी में बहुत अच्छे अच्छे जॉब्स अवेलेबल है के लोग दूसरे स्टेट से दूसरी जगह से आके जो सो हैदराबाद में जॉब कर रहे हैं, क्यों हैं? आप क्यों नहीं कर पा रहे हैं? हैदराबाद के बच्चे कहाँ गए, राइट? क्यों नहीं? क्योंकि जो सो हम जो सो इस बारे में सोचते नहीं, इतनी बड़ी मार्केट है, लाखों जो सो जॉब्स इंशाल्लाह कमिंग फ्यूचर में आने वाले हैं, तो वाई शुड नॉट मैं क्यों जो सो बाहर जाऊँ, मैं क्यों हैदराबाद में रहकर मैं जॉब नहीं कर सकता? क्यों? क्योंकि आप ये कंप्यूटर सीखिए, इसके सॉफ्टवेयर सीखिए, आप डिग्री लीजिए, मिनिमम डिग्री लीजिए, आप जो सो आपको जॉब मिल जाएगी इंशाल्लाह, राइट। तो ये कॉम्पिटेटिव वर्ल्ड है, आप पीछे ना हटिए, इस टेक्नोलॉजी के उसमें अपने आप को लोहा मनवाना है तो आपको जो सो स्किल्स में आगे आना पड़ेगा, राइट। उसके बाद हेल्प डेस्क के जॉब है, आपके पास जो सो फर्स्ट लाइन सपोर्ट के जॉब कर रहे थे, तो बहुत सारे जॉब है। आई टी का जो सो बहुत बड़ा करियर है, राइट, उसके अंदर जो सो डेवलपमेंट का है, हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, ये सारी चीजें जो सो आपके जॉब में आएंगे, एप्लीकेशन रहेंगे, ये सारी चीजें आपको करना है और जो सो आपको इस फील्ड में आगे आना है। तो ये सारी चीजें कब होंगे? जब आप कंप्यूटर सीखेंगे, राइट। तो ये जो कोर्स हमारा जो चलने वाला है डीसीए कोर्स, तो ये डीसीए में जो सो आपको कंप्यूटर के हार्डवेयर, कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, कंप्यूटर के एप्लीकेशन, माइक्रो, अब मैंने जो स्लाइड्स आपको बताए कई के ऊपर बताएंगे, ये पावर पॉइंट बोल के एप्लीकेशन है, जिसकी वजह से देखिए मैंने इतने सारे चीजें जो सो एक छोटे से चीज में कंप्रेस कर दिया, राइट। क्या आपको सीखना है पावर पॉइंट? यस, अगर आपको सीखना है तो आपके लिए डीसीए कोर्स है। आपको जो सो वर्ड सीखना है, नोटपैड सीखना है, आपको इसके यानी आपको एक बेसिक चीजें मालूम कर लेना है इस चीज से। उसके बाद देखिए ये कंप्यूटर की लर्निंग की कोई एंड नहीं है। मैं 10 साल से कंप्यूटर के इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ लेकिन आज भी मैं पढ़ता हूँ, क्यों? क्योंकि टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है। अगर आप जो सो पीछे रह जाएंगे तो जो सो फिर आपका क्या कहेंगे, अगर आप ये सोचेंगे नहीं भाई मैं पढ़ लिया ना पूरी चीजें मालूम है मेरे को, नहीं, हर दिन नए आ रहे, जैसा मैंने बताया ना, जैसा लोग जो आज हर चीज एप्लीकेशन में बनते गई, पहले जो सो इंटरनेट पे चलता था, अब हर चीज आपके मोबाइल में आ गई है, राइट। जब मोबाइल में आ गई है, आपके बैंक अकाउंट मोबाइल में आ गया, यहाँ से यहाँ ट्रांजेक्शन कर रहे, तो आपको क्या लगता है कि चोर जो खामोश बैठे होंगे? वो भी डेवलप हुए हैं, ये हैकर्स और ये जो थ्रेट्स होते हैं वो लोग तो आपसे 10 कदम आगे हैं। वो लोग जो सो आपके ट्रांजेक्शन से पहले ही बीच में क्या कहेंगे, थ्रेट्स डाल के जो सो आपकी चीजें चुरा सकते हैं। तो ये सारे चीजें करने के लिए आज भी बहुत बड़ा मार्केट अवेलेबल है, बहुत सारी चीजें आपको करना है, आप अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दुनिया के लिए दे सकते हैं, राइट। तो ये सारी चीजें थे। तो मैं आपको ये जो कोर्स हमने जो स्टार्ट किया है, तो ये जो सो अल्हम्दुलिल्लाह ये बेसिक कोर्स है, इंशाल्लाह आगे भी इसके एडवांस कोर्सेज भी हम लेंगे, लेकिन राइट नाउ हमारा जो पर्पस है कि लोगों को जो सो आप घर में बैठे हैं इसका आप इसका इस्तेमाल कीजिए। प्राइमरी चीज तो ये है कि आप जो सो अगर आपके पास कंप्यूटर है तो बहुत अच्छा है, कंप्यूटर का आप कोर्स ऑनलाइन अटेंड कीजिए और कंप्यूटर पर प्रैक्टिस कीजिए। दोस्त के घर पे जाइए, अगर उनके पास किसी के पास लैपटॉप है पड़ा हुआ है तो लैपटॉप लेकर आइए, उस पर प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। खाली सिर्फ सुनने से जो सो कुछ होने वाला नहीं, लेकिन आपको जो सो इसको प्रैक्टिकल भी जो सो आपके कोई सहेली है उनके पास चले जाइए, संडे को सैटरडे संडे चले जाइए, उनके पास जो सो इजाजत लेके अम्मी बस उनके पास उनके साथ 2-3 घंटे उनके कंप्यूटर पर बात की। लेकिन देखिए जब किसी को सीखना है ना तो अल्टरनेट खुद तलाश करता। अगर आप ये सोचेंगे कि नहीं मेरे पास कंप्यूटर नहीं कैसे सीखूंगा, नहीं, तो जब तक अभी लॉकडाउन चल रहा है तो हमको जो सो ये सीजन में तो हमको बाहर तो नहीं निकल सकते, तो आपके पास आपको अल्टरनेट देखना पड़ेगा। आपकी क्लासेस अटेंड कीजिए और जो सो प्रैक्टिकल पैरेलली कीजिए साथ में उसके, राइट। और ये जो सो फ्री ऑफ कॉस्ट है इंशाल्लाह, और आपको जो सो सिर्फ आपकी सीट कंफर्म करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन चार्जेस करना है। आपको एक अपने ग्रुप में आपको मालूम होगा कि आपको बस एक 100 रुपीज जो सो आपको गूगल पे करना है अपना रजिस्ट्रेशन कंफर्म करने के लिए। 100 रुपीज में क्या होता है देखिए, आप चॉकलेट लाने चले गए तो आपको 100 रुपीज तो यूं चले जाते हैं, उसकी क्या वैल्यू है? तो हम आपको जो सो 45 डेज का जो सो ये जो कोर्स आपके सामने जो सो रखने वाले हैं, तो उसके लिए आप 100 रुपीज नहीं पे कर सकते। हमको हम वो भी नहीं लेना चाहते थे, लेकिन हम ये चाह रहे हैं कि लोग जो सो आगे आए, कम से कम आप ये देखेंगे कि जो सो आपके आपको कितनी अहमियत है इस चीज की, इसलिए हमने जो सो ये रजिस्ट्रेशन चार्जेस रखे हैं 100 रुपीज। तो आप लोगों से गुजारिश है कि जो लोगों ने रजिस्ट्रेशन फीस नहीं पे की, तो आप लोग जो सो 100 रुपीज जो सो पे कीजिए, ठीक है। और जो सो कल से जो सो इस बैच को जो सो ज्वाइन कीजिए सेम टाइम पे, आपको ग्रुप में जो सो इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कितने बजे क्लास है और क्या क्या हो रहा है।
और ये मीटिंग जो अभी शायद खत्म होने वाली है विद इन वन मिनट, तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको कंप्यूटर के वर्ल्ड में जो सो अपने गूगल पे जो सो आप कर लीजिए, आपको ग्रुप में जो सो इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी।